अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बलूचिस्तान की वेदर रिपोर्ट 4 सितंबर के रोज़ आज बलूचिस्तान की वेदर रिपोर्ट में हम आपको बताते चलें कि सिब्बी, तली, खजक, लैडी, बख्तियाराबाद इन इलाकों में इंशाल्लाह काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रही है। कहीं हल्की, कहीं मूसलाधार, कहीं गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात बनते नज़र आ रहे हैं और कहीं पर जो है सिस्टम बाईपास भी कर सकता है। उसके अलावा हम हरनाई, बाग, योब, शेरानी की बात करें तो यहाँ पर भी डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रही है। इंशाल्लाह कहीं हल्की, कहीं मूसलाधार, कहीं गरज चमक के साथ बारिश की अच्छी तवक्को की जा रही है। उसके अलावा सिस्टम बाईपास करने के चांसेस भी मौजूद हैं। साथ ही बारकान, रकनी, डेरा बुगटी, सुई, लूप की हम बात करें तो इन इलाकों में भी इंशाल्लाह काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रही है। कहीं हल्की, कहीं मूसलाधार, कहीं गरज चमक के साथ अच्छी बारिश की तवक्को है। साथ ही मुंडाई, कल्लात, ज़ियारत की बात करें तो इन इलाकों में भी इंशाल्लाह काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रही है। कहीं हल्की, कहीं मूसलाधार, कहीं गरज चमक के साथ अच्छी बारिश की तवक्को है। उसके अलावा सिस्टम बाईपास करने के भी चांसेस काफ़ी हद तक मौजूद हैं। अगर हम मच, मस्तंग, मुला, तहसील, वर्ड की बात करें तो इंशाल्लाह इन इलाकों में भी काफ़ी अच्छी जो है डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रही है। कहीं हल्की, कहीं मूसलाधार और कहीं गरज चमक के साथ बारिश की अच्छी तवक्को है। उसके अलावा सिस्टम बाईपास करने के चांसेस भी मौजूद हैं। अगर हम चुंगी का चागी, बेला, आवारान और मुख्तलिफ़ इलाकों की जो करीबी इलाकों हैं उनकी बात करें तो यहाँ पर भी इंशाल्लाह काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रही है। कहीं हल्की, कहीं मूसलाधार, कहीं गरज चमक के साथ अच्छी बारिश की तवक्को है। ये थी आज की वेदर अपडेट। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। अल्लाह हाफ़िज़।